अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। सबसे पहले मैं अपने दोस्तों का, भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरे वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरे दोस्त मेरी वीडियो ये पूरी देखना, इंशाल्लाह मैं आपको एक बहुत गिफ्ट मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो देख के मुझे कॉल करना, पहले मुझे कॉल नहीं करना, क्योंकि जब वीडियो आप देखेंगे, क्लियर देखेंगे ना, इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। मेरे दोस्त बकरियां मैं आपको जो दिखा रहा हूँ इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब अच्छी रेट पे आपको दे रहा हूँ और अच्छी क्वालिटी वाली बकरियां मैं आपको दे रहा हूँ। इंशाल्लाह आपका दिल खुश होगा। मेरे दोस्त आल पूरा पाकिस्तान में मेरी कार्गो सरहद से मौजूद है। मैं कार्गो करने के लिए तैयार हूँ, खुद ना जाएँ, अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम। आए हमें खिदमत करने का मौका दें। बकरियाँ प्रेग्नेंट बकरियाँ हैं, खाली बकरियां नहीं है, इसी बकरे से प्रेग्नेंट हुई है। ये बकरा भी आप देखें, ये बकरा भी मैं आपको उसी रेट पे आपको देने वाला हूँ जो रेट मैं आपको इनका देने वाला हूँ। इंशाल्लाह आप, मुझे उम्मीद है आप लाट के लाट आप उठा लेंगे। बकरियों का पहला सुआ, दूसरा सुआ और खीरी, 2 दांत 4 दांत ये बकरी है। और ये देखिए ये खीरी बकरी है माशाल्लाह। और गौनी बकरी आ रही है और एक सिर्फ इसमें सिंगों वाली बकरी आ रही है, बाकी गौनी। ये देखिए ये 2 दांत बकरी माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी वाली, अच्छा कारोबार बिज़नेस से करना चाहते हैं, मैं आपको एक गिफ्ट दे रहा हूँ। जितना जल्दी हो सके मुझसे रब्ता करें, ये गिफ्ट हासिल करें। इंशाल्लाह मैं आपको इंतहाई मुनासिब अच्छे रेट पे आपको देना। पाकिस्तान में किसी भी कोने पे आपको ये गोट फार्म वाला नहीं रेट देगा जो मैं आज आपको इनका रेट देने वाला हूँ मेरे भाई। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान, जामपुर रोड, पुलशुरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ये मेरी लोकेशन है। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पे कॉल व्हाट्सअप करें, जितना जल्दी हो सके मुझे कॉल करें। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब जानवर आपको मिलेंगे, आपकी सोच से ज़्यादा मुनासिब आपको मिलेंगे। मैं तो बकरियां जो प्रेग्नेंट हैं 2 महीने से रखना, 3 महीने, 2.5 साढ़े 3 महीने तक, इतनी तक ये प्रेग्नेंट बकरियां हैं। और कुछ अभी दूध दे रही हैं, ये दूध ऐसा ऐसा ख़त्म कर रही हैं क्योंकि प्रेग्नेंट बकरियां हैं। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा खासा अच्छा फ़ायदा आपको मिलेगा मेरा भाई। और टोटल 8 नग हैं और 7 फीमेल और 1 बकरा मेरे भाई। चीज़ें आप इसको ना छोड़ें, नए फार्मिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। ये बकरा माशाल्लाह, ये देखें बबर शेर बकरा ये खड़ा हुआ है। और चीज़ आप ये देख रहे हैं मेरे भाई माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। अगर इसकी वेट की बात की जाए ना मेरे दोस्त, ये वज़न के हिसाब से है, कम अज़ कम इसका जो वेट है ना 70 और इनका केजी वज़न है इसका, और 70 केजी का ये इसका वज़न है मेरे भाई। ये चीज़ आप ये देख लें, ब्रीडर है, हम ऐसे बकरे से हम ब्रीडिंग करवाते हैं क्योंकि ये नस्ल के लिए, बीज के लिए बहुत ही ज़बरदस्त, इसकी नस्ल जो आगे होती है वो अच्छी होती है। क्यों मैं अपने दोस्तों को एक अच्छी नस्ल पर देना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे दोस्तों को ज़्यादा अच्छा फ़ायदा हो। और बकरी देखिए मेरे दोस्त, हर एक से बढ़कर एक भूखे जानवर हैं। देखिए मेरे भाई अभी तक इनको खिलाया पिलाया कुछ भी नहीं है। भूखे जानवरों की इस वजह से वीडियो बना के दिखाता हूँ क्योंकि उसमें जानवर सही तरह से कंफर्म और नज़र आ जाता है। चीज़ आप ये देख लें, अच्छी चीज़, मुनासिब चीज़ बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आपको हाजिर है। मिलेगी आपको 3000 4000 आपको फ़ी जानवर आपके साथ डिस्काउंट किया जाएगा इंशाल्लाह। इसी बकरियों की मैं इसी वीडियो में मैं आपको प्राइस लाजम बताऊंगा। मैंने वैसे बड़ी लाटों की वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ, आज मैंने सोचा है, मैंने कहा मैं अपने भाइयों को छोटी के लाट आपको 8-10 बकरियों की लाट दिखाता हूँ जिसमें मैं आपको एक ऑफ़र देता हूँ मेरे भाई। और ये नए फार्मिंग के लिए ज़बरदस्त है क्योंकि मुझे बहुत ही कॉल मिलते हैं, यूसुफ भाई आप हमेशा बड़ी लाटें दिखाते हो, एक हम छोटे या काम एक बिज़नेस एक कारोबार करना चाहते हैं, हमें कि छोटे लाटें दिखाएं। आज मैं आपको छोटी लाट दिखा दी है, जितना जल्दी हो सके आप मुझे कॉल करें मेरे भाई। महीने में ना 1-2 हम ऐसी अच्छी एक ऑफ़र देते हैं, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब। जो मेरा दोस्त मुझे पहले कॉल करेगा उसी के साथ मैं डील करूँगा। अगर खुद आना चाहते हैं मुझे बयाना लगवा दे, बाकी आप खुद ही यहाँ पे आप चेक करके आप ले सकते हैं। ऐब नुक्स से पाक हैं, ऐब नुक्स वाला इसमें जानवर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हर जानवर इसमें एक से बढ़ कर टैडी बराबरी यही बकरी होते हैं। आल पूरा पाकिस्तान में इसको किसी भी कोने पे आप रखना चाहते हैं, पालना चाहते हैं, आप बेफिक्र होकर आप इनको पाल सकते हैं। मेरे तो कोई परेशानी वाली बात, कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई।
और चीज़ें आप देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त VIP और अच्छी गोड और बर्बरी टेडी गोड या कोई और गोड लेना चाहते हैं मुझसे लाजमी रब्ता करें। इंशाल्लाह मैं आपको मुनासिब अच्छे रेट पे आपको देने वाला हूँ। हर बकरी एक से बढ़कर है कि अगर मेरे भाई आप इसमें मुख्तलिफ लेना चाहें, अलग अलग लेना चाहें, उनका रेट अलग होगा, फिर ऑफ़र के हिसाब से नहीं होगा, फिर आपको बकरी के हिसाब से आपको रेट मिलेगा। अगर साथ आप 8 नग उठाना चाहते हैं, 8 नगों का मैं आपको एक रेट आपकी सोच से भी ज़्यादा मैं आपको देने वाला हूँ। चीज़ें आपके ज़बरदस्त हैं। मैं तो भूखे जानवरों की वीडियो बना के दिखाता हूँ, भूखे जानवरों की इस वजह से वीडियो बना के दिखाता हूँ मेरे भाई, उसमें जानवर जो है ना सही तरह से कंफर्म और नज़र आ जाता है, चलते फिरते जानवरों की नज़र आ जाते और वीडियो सही तरह से नज़र आ जाते हैं। लेना देना मेरे भाई नसीब मुकद्दर की बात है। जो चीज़ दिखाएँ साफ़ सुथरी और क्लियर और अच्छी चीज़ आपको मैं हमेशा दिखाता हूँ। बकरियाँ मैंने आपको दिखा दिया है, मेरे तो पहले हुआ दूसरा सुबह, इसमें कोई बड़ी बकरी नहीं है, सब की सब अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और यंग बकरी। अच्छा एक कारोबार, एक बिज़नेस और अच्छा एक प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, आपके लिए ज़बरदस्त है मेरे भाई। और सीखने के लिए इन्फॉर्मेशन मालूमात बकरियों के लिए, फार्मिंग के लिए इसी बर्बरी टेडी गोड से मिलती है। अगर एक अच्छा कारोबार एक सीखना है जाके कारोबार अच्छा एक प्रॉफिट वाला काम करना चाहते हैं, आपके लिए ज़बरदस्त है मेरे भाई। चीज़ें आपके सामने। अगर इससे अलावा किसी भी नस्ल के लिए आप जानवर लेना चाहते हैं, जहाँ बर्बरी बकरियाँ, जहाँ बकरे 2022 की कुर्बानी के लिए, जहाँ मुंदरे और जहाँ बड़ी बकरियाँ, हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर मौजूद होते हैं। विरासत से काम करें जानवर अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह को फार्म से आपको एक से बढ़कर एक मिलेगा। अगर मेरे भाई आप किसी पाकिस्तान के गोट फार्म पे किसी और जगह पे आप जाते होंगे इसमें मिलने के लिए, देखने के लिए आपको 1-2 नस्लें मिलती होंगी शायद। अगर जब बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आप आएंगे ना, इंशाल्लाह पाकिस्तान की जितनी भी क्वालिटी होंगी इंशाल्लाह उम्मीद बड़ी है आपको मिलेगी मेरे भाई। और चीज़ें आपकी ज़बरदस्त हैं। और जितने भी पाकिस्तान के गोट फार्म है बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आपको 3000-4000 आपके साथ डिस्काउंट किया जाएगा फ़ी पर हेड का। और चीज़ें ज़बरदस्त हैं मेरे भाई। और हर बकरी इसमें एक से बढ़कर एक है। अगर अच्छा एक कारोबार, एक बिज़नेस करते हैं, मैं तो अपने दोस्तों को गुजारिश करता हूँ आप ये चीज़ आप रखें। बकरा भी मैंने आपको ये दिखा दिया, बकरा अगर आप ये रखेंगे ना ब्रीडिंग के लिए आपके लिए ज़बरदस्त है। चीज़ आप ये देख रहे हैं मेरे भाई, ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी वाला अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त हैं। अगर मेरे भाई बकरा आप अलग से लेते हैं, इनका रेट अलग होगा, वो रेट नहीं होगा। क्योंकि कुछ दोस्त तो ऐसा करते हैं कि पूरी वीडियो भी नहीं देखते, रेट भी नहीं सुनते, कि पहले कॉल कर रहे थे, वो कहते हैं यूसुफ भाई आप मुझे उसी रेट पे आप दें। मेरे भाई उसी रेट पे मैं आपको हरगिज़ नहीं दे सकता। अगर आपको पसंद है या ना, वो एक नसीब की बात है, मैं आपको उस रेट पे आपको नहीं दे सकता। और लोकेशन मेरी डेरा गादी खान, जंप रोड, पुलशुरा, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ये मेरी लोकेशन है मेरे भाई। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें मेरे भाई। हर जानवर अल्हम्दुलिल्लाह इसमें एक से बढ़कर एक है। इसमें सिर्फ एक जो है ना ब्लैक में आ रही है और बाकी जो अल्हम्दुलिल्लाह ब्राउन में आ रही हैं। चीज़ें आपके सामने मेरे भाई। मैं आपको इनकी प्राइस बताता हूँ, प्राइस इनकी फ़ाइनल होगी और इससे एक पैसा भी कमी पेशी नहीं होगी। अगर आपको पसंद है मुझे कॉल करें, अगर ना आए पसंद कोई मसला नहीं, आप हमारे भाई हैं मेरे भाई। और इनकी प्राइस जो है ना सिर्फ मैं आपको बता दूँ कि सिर्फ मेरे भाई 53,000 के हिसाब से, 53,000 के हिसाब से मैं आपको लाट के हिसाब से दूंगा। ये बकरा भी मैं आपको उसी रेट पे दूंगा। अगर इसमें मुख्तलिफ लें, या एक लें या 2 लें या 3 लें या 4 लें, वो रेट वो नहीं होगा जो मैंने आपको रेट दे दिया है मेरे भाई। ठीक है मेरे भाई। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटी के निशान को प्रेस करें तो मज़ेदार वीडियो में